हेलो दोस्तों, देखिए जब हम गार्डन बनाते हैं उसको तैयार कर देना तो यूं ही तैयार नहीं होता साथियों। बहुत सारे औजारों की, हथियारों की आवश्यकता पड़ती है। ये देखिए अपने गार्डन में इतने सारे हथियार हैं। ये देखिए कैसा लग रहा है, कैसा लगा? ये देखो खुरपा, ये देखिए ये रस्सी है बेल आदि बांधने के लिए। और ये बड़े जो पौधे होते हैं, कैसे पौधे होते हैं? बड़े, कैसे बड़े जो पौधे होते हैं ना, उनको काट लेते हैं। कमाल की बात। तो इन चीज़ों की जरूरत पड़ती है, ऐसे नहीं होता है ना।